हमारे ये सबसे इब्तदाई व्लॉग है और आपको इब्तदाई व्लॉग इतनी मज़े वाले दिखाने लगे। मेरे भतीजे लेकर आए थे चूज़े, इनसे पूछते हैं कि कैसे चूज़े लिए थे, कितने के लिए थे और कैसे पड़ रहे, कितने के चूज़े लिए थे, जल्दी 30 रुपये का 1 किलो 7 चूज़े लिए थे, 210 के चूज़े बन गए। ठीक है, आपको चूज़े दिखाते हैं, ये वाले हैं इनके पास चूज़े। ठीक है, तकरीबन आप बच्चे हैं 6, बिल्कुल ये हीरा माने की शक्ल देते हैं। आप इनको गौर से देखें, ये देखें किस तरह रंग बिरंगे चूज़े हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हम 8-10 दिनों के अंदर इन सब को, ये वाला जो खाना है इसको भरेंगे पूरा का पूरा चूज़ों के साथ। ठीक है, 10 दिन के अंदर ये वाला सारा के सारे चूज़े भर लेंगे। आपको ये वाले भी बर्ड्स नज़र आ रहे हैं, इनकी खुडियाँ भी नज़र आ रहे हैं, आपको इनके बच्चे वगैरह भी नज़र आ रहे हैं, इनका पानी शानी और इनके सारा का सारा। इसमें आपको दिखाते हैं, हमारे पास ये है कॉकटेल के एग्स वगैरह ख़राब हो गए थे, ये इनका घोंसला है, ये है कॉकटेल। ये देख सकते हैं आप कितनी यूनिक कलर हैं, ब्लैक वाले और वाइट वाले। और ये हमारे पास पड़ी है फिंचेस, इसको 1 सेकंड का सुकून नहीं आता। मिट्ठू के साथ बातें भी करते हैं। मिट्ठू क्या कहना चाहते हैं? मिट्ठू, हेलो मिट्ठू। मिट्ठू भी बात कर रहे हैं। मिट्ठू को इसलिए हमने अभी कैद कर रखा है क्योंकि ये इसने हाल में ही अमरूद खाए हैं और इसके बाद ये देखिए इसके पास इतने अमरूद पड़े हुए हैं और ये बातें भी करते हैं। इसके अलावा आपको हमारे व्लॉग्स में मिलेंगे तोते, अच्छा लव बर्ड, इतनी प्यारे प्यारे लव बर्ड। इसके अलावा ये वाला पैरेट। अच्छा ये वाला गेट खोलो इसका, मुर्गियों का। इसमें क्या है ये देखो तो सही, खोल के हट जाओ, खोल के हट जाओ। आपको थोड़ी देर के बाद देखते हैं इसमें क्या मिलता है। क्या वजह यार, क्यों नहीं आ रहे? इसमें मिलते हैं आपको मुर्गियां बहुत ही ज़्यादा मिकदार में, असील फार्मी मुर्गियां, देसी मुर्गियां। और इनका पानी भी नहीं भरा हुआ। मैं थोड़ी देर के बाद मतीन को भेजूँगा, इनका पानी भरा आएगा। वो बैठे हुए हैं दोनों, इनको छेड़ रहे हैं, तंग कर रहे हैं। और ये वाला मुर्गा देखिए, ये वाला कैसे मुर्गा, यूनिक कलर का गंजा मुर्गा है। कौन सा वाला मुर्गा है? गंजा मुर्गा वो जो था हमारे कबूतरों के बारे में क्या कह रहा था मलिक, जो रही थे हमारे पास जो वो है ना कबूतर, शाहचप। हाँ, कबूतर है हमारे पास शाहचप कबूतर है। तो देखते हैं शाहचप ये वाला कबूतर है हमारे पास, ये वाला शाहचप कबूतर, ये जो बैठा हुआ है, क्योंकि ये बहुत महंगा होता है, नायाब होता है, इसी वजह से इसका नाम है। और जो सबसे मेरा फेवरेट कबूतर है वो ये वाला कबूतर, ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये वाला। इसके पाँव देखें। मज़ीद उधर जाकर हम इनको देखते हैं। ठीक है, आप सारी इस जगह पे आ जाओ। इन सब को बोलो कि हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, शेयर कर दें। और इसका मैंने आपको तारीफ़ कराना भूल गया था, इसका नाम है खुमरी। ये सुबह सुबह बोलती है उठकर अल्लाह अल्लाह। कितनी मौज प्यारी इसकी आवाज़ होती है ना जब हम सुबह उठते हैं। हाँ, इस तरह बोलता है। मुझे कैसे बोलती है? मतीन कैसे बोलती? अल्लाह बोलती है। भाई ये देखें, ये हमने इसमें बेर उगाई थी, इसके ऊपर अब बर्ड्स वगैरह बैठते, इसको ऊपर से हमने काट दी थी क्योंकि इसके ऊपर ना हमने ये वाली छत लगाई थी, ये वाली छत। तो इसके ऊपर फिर हमने ये वाले भी रखे थे, ये ठंडक भी पैदा करते हैं और इतनी इनको प्यारा प्यारा माहौल मिला हुआ है। ये आप सारे के सारे आप देखें एक नज़र में, ये बच्चे वगैरह भी निकाल रहे हैं। इसके अलावा हमने बजरी वगैरह तो तलैदा रखे हुए हैं, ये सारे के सारे। और ये हमारे पास वो हो गए डव्स वगैरह, फाख्ते। और ये हमारे पास हो गए 210 रुपये के रंग बिरंगे चूज़े, यानी कि हीरा माने। तो आगे की तरफ चलते हैं, कबूतर आपको दिखाता हूँ कबूतर कैसे हैं। तो ये देखें कबूतर, कौवा बैठा है, ये देखिए। आपको मुख्तलिफ किस्म के मिलेंगे। आपको मैंने पहले भी अपना फेवरेट कबूतर दिखाया था, ये वाला कबूतर है मेरा फेवरेट। और ये अंगासी कबूतर जो कि बहुत ऊंचा उड़ता है। दूसरे ये भी पिजन्स हैं, अपने अंडों पर बैठे हैं, अंडे उतार भी रहे हैं अभी, इसको देखें। तो व्यूअर्स, यहाँ पर हम अपने व्लॉग को एंड करते हैं। मज़ीद आपको मज़ा आएगा, एंजॉय करेंगे। अगली वीडियो में आपको हम अपना दिखाएंगे बाग और अपना घर का टूर, जो सबसे ऊपर वाली छत पे कैसे नज़र आता है। तब तक आप अपना ख्याल रखेंगे, हम लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो तक पहुँचे। अल्लाह हाफिज़।